हाँ जी, ये है अदरक। अगर आप अदरक को छील के और इतना मोटा काट के कढ़ाई में घी डाल के और जीरे को कूट के कढ़ाई में जीरे को भून के और उसमें काला नमक डाल के और इस अदरक को डाल के तलेंगे और बच्चों को और बड़ों को खिलाएंगे तो आपके गले में जो कफ अड़ता है, सर्दियों में गला खराब होता है, वो ठीक हो जाएगा। और फिर इस अदरक को 1 से 2 बार ढक के अलट पलट करते हुए सेक लें। सेकने के बाद इस अदरक को खाने के साथ घर में बच्चों को खिलाइए, खुद भी खाइए और सभी को खिलाइए। और थोड़ा सा अदरक को कुरकुरा करके भी खाइए, बहुत अच्छा लगेगा।